अरे बावरे, दरअसल दोस्तों इस लड़के के सिर पर बहुत सारी मधुमक्खी आकर चिपक जाती है, जिसकी वजह से पूरे सिर में फोड़ा हो जाता है और रोते रोते हॉस्पिटल चला जाता है। अब डॉक्टर इसका इलाज किस प्रकार करेंगे, आइए 3D एनिमेशन के द्वारा समझते हैं। लेकिन उससे पहले राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके और कमेंट में जय श्री राम ना लिखना भूलें। सबसे पहले डॉक्टर मधुमक्खी को चाकू से हटा देते हैं, फिर उसके बाद डॉक्टर ग्राइंडर से फोड़े को काट कर निकाल देते हैं, फिर डॉक्टर एक चिमटी से सभी कीड़ों को पकड़कर निकाल देते हैं, फिर डॉक्टर लेजर करके घाव को सुखा देते हैं और पट्टी कर देते हैं और लास्ट में लड़का ठीक हो जाता है।